उसने फॉइल में रैप किया, फिर उसको कार के इंजन के ऊपर रख दिया, हुड बंद किया और उसका दोस्त ड्राइव करने लगा। काफी माइल्स के बाद वो रुके, हुड उठाया और पूरा पका हुआ परफेक्टली कुक्ड मीट अनरैप किया। उसके बाद उन्होंने अलग अलग खानों को टेस्टिंग शुरू की। चिकन को कुक होने में करीब 160 माइल्स लगे, पोर्क टेंडरलॉइन 250 माइल्स के बाद हो गया और श्रिम्प तो सिर्फ 35 माइल्स के बाद रेडी हो गई। उन्होंने हर रिजल्ट लिख लिया 65 mph की एवरेज स्पीड के लिए और उसको कार इंजन के लिए एक कुक बुक बना दिया। अब जल्दी से मनीष माइंड को सब्सक्राइब कर लो।